अस्सलाम वालेकुम गाइस। उम्मीद करती हूँ आप सब अच्छे से होंगे। तो आज मैंने नई एक रेसिपी बनाई और ये मेरी फ़र्स्ट टाइम रेसिपी है। तो गाइस प्लीज़ मुझे लाइक शेयर एंड सब्सक्राइबर कीजिए और आपकी सपोर्ट की मुझे बहुत ज़रूरत है गाइस, प्लीज़ सपोर्ट कीजिए मुझे। तो गाइस मैंने ये ना आलू गुजिया बनाई हूँ। तो आज देखिए मैंने कैसे बनाई हूँ। तो चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। मैंने आलू उबाल ली ऑलरेडी, उसका वीडियो नहीं डाली हूँ। तो 4 आलू उबाल ली थी। एक बॉल लेके एक बॉल में मैंने कद्दूकस करके आलू को खींच के रखी हूँ। तो गाइस हमें इसे अच्छी तरह से कद्दूकस करना है और इसमें ज़रा भी लंग्स रहना नहीं चाहिए। तो गाइस मेरा अच्छे से हो गया कद्दूकस करके। तो अब इसमें हम मसाला डालेंगे। तो पहले मैंने बेसन ली हूँ, 2 कप बेसन डालना है। इसे अच्छी तरह से हम छान लेंगे। छान के जैसे इसमें कोई लंग्स ना रहे, तो अच्छी तरह से इसे छान लेंगे। छानना मेरा हो गया गाइस। तो अब इसमें मैंने मसाला डाली हूँ, जैसे कि काला नमक है, हींग है और ज़ीरा पाउडर है, काली मिर्च है, काली मिर्च का पाउडर है और काला नमक है, सफ़ेद नमक है और हल्दी की बुक्की है। ये इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे गाइस। अच्छी तरह से हो गया है मिक्स करके, हम इसे अभी चकली के जाल में डालेंगे। तो चकली के जाल में पहले हम अच्छी तरह से तेल घी लगा लेंगे। तेल लगाने के बाद इसे हम डालेंगे और अच्छी तरह से पूरा भर लेंगे गाइस। इसे अच्छी तरह से भरने के बाद इसे हम टाइट करके पैक करेंगे इसे। तो मैंने ऑलरेडी तेल गरम करने के लिए रख चुकी हूँ गाइस। चलो अभी गैस की तरफ जाते हैं और अभी ये बैटर को डालेंगे। तो गाइस देखिए मैंने अच्छी तरह से इसे डाल ली हूँ और देखिए इसी तरह हमें डालना है गाइस। और हाथ संभाल के डालिएगा ताकि हाथ में तेल का छींटा ना उड़े। तो गाइस ये देखिए अच्छी तरह से मैंने डाल चुकी हूँ। डाल के अभी इसे हम पकाना है। स्लो आंच में मत पकाइए गाइस, नहीं तो ये नरम हो जाएगा। हमें मीडियम गैस को करके ही करना है। तो गाइस देखिए अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसे हम पलट देंगे। तो अच्छी तरह से पलट के भी हमें इसे पकाना है गाइस। तो इसी तरह से हम सबको इसी तरह पकाना है गाइस। और मैंने बनाना चिप्स भी बनाई थी और ऑलरेडी मैंने पहले भी बना चुकी हूँ। और ये मेरे घर में केला बचा हुआ था तो मैंने बनाई हूँ। तो गाइस आप भी बनाइए अपने बच्चे लोग के लिए और बच्चे लोग को खिलाइए। घर पे बना हुआ चीज़ अच्छा रहता है, सेफ़ रहता है, कोई हाइजीनिक नहीं रहता है इसमें गाइस। तो ऐसा आप भी बनाइए और अपने बच्चे को खिलाइए। और प्लीज़ मुझे कमेंट में बताइए कि गाइस मेरा रेसिपी आपको कैसा लगता है। तो गाइस ये देखिए मैंने अच्छी तरह से बनाने को फ्राई कर चुकी हूँ और ऑलरेडी अभी ये भी बन चुका है। और अगर इसकी फुल वीडियो देखना है तो गाइस मेरे ऑलरेडी यूट्यूब चैनल में, इंस्टाग्राम पे है, तो आप प्लीज़ उधर जाके चेक कर सकते हैं। तो गाइस ये अच्छी तरह से हो चुका है। अब इसे हम एक प्लेट में निकाल लेंगे। तो ये निकाल रही हूँ गाइस मैं अच्छी तरह से और निकाल के प्लेट में डाल चुकी। और दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज़।